रिडेव्हलपमेंट सध्या नवी मुंबईमध्ये मोठ्या प्रमाणात होत आहे त्यामुळे नागरिकांच्या मनात रिडेव्हलपमेंट संदर्भात मोठ्या प्रमाणात गोंधळ उडत आहे सोसायटी रिडेव्हलपमेंट करण्यासाठी आपला बिल्डर निवडून त्याच्या हाती सर्व काही सोपून दिले जाते परंतु डेव्हलपर जर फसून गेला तर त्यांना प्रोटेक्शन गव्हर्नमेंट व पी एम सी कशा प्रकारे देणार बेनिफिट्स कशा प्रकारे त्यांना मिळणार अशा अनेक शंकांचे निराकरण या चर्चा सत्राच्या माध्यमातून युनिक्यूब पी एम सी चे मॅनेजिंग डायरेक्टर हिमेश लिंबानी यांनी केले आहे रिडेव्हलपमेंट साठी योग्य मार्गदर्शन मिळावे त्याचे फायदे तोटे कळावे तसेच कोणीही दिशाभूल करू नये यासाठी युनिक्यूब पी एम सी तर्फे नवी मुंबई सानपाडा येथे रिडेव्हलपमेंट संदर्भात नेरुल मधील त्रिमूर्ती सोसायटीच्या नागरिकांसाठी सेमिनार चे से आयोजन करण्यात आले होते या सेमिनार मध्ये त्रिमूर्ती सोसायटीतील सदस्यांनी उत्स्फूर्तपणे प्रतिसाद दिला आहे त्रिमूर्ति सोसाइटीतील सदस्यांनी हाथ ठराव युनिक्यु पीएमसीला पसंती दिली आहे यह है, तो है फास्टेस्ट फास्टेस्ट और लार्जेस्ट रीडेवलपमेंट यह है श्रद्धा और अबोनिया करंटली ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं यहाँ पे कोई ऐसी पीएमसी नहीं है जो आपको दिखा सके कि हमारा काम चल रहा हो वी आर प्राउड टू से जो श्रता प्रोजेक्ट है हमारा फेबर 2025 ट्वेंटी रिहाब का जो बिल्डिंग है वो हैंड ओवर कर रहे हैं ऐसा कोई भी एम सी जो आपको एक्चुअली दिखा सके कि जो रीडेवलपमेंट इन नवी मुंबई एक्चुअली एक्सिक्यूट करके हैंड ओवर कर रहे हैं तो ये श्रद्धा और अवनी है अवनी का हमने फाउंडेशन भी चालू कर दिया है सोसाइटी मेंबर्स आर हैप्पी और खुद सुभाष साहब वहाँ पे बैठे दोनों साइड में ही मैनेजेज बहुत और ऐसा नहीं रहता है कि सोसाइटी मेंबर्स को थोड़ा आ, ये क्वेश्चन रहता है कि हमारा जो क्वालिटी रहेगा री का और जो सेलेबल का रहेगा वो कम्प्लीटली अलग रहेंगे ऐसा नहीं है वी मेक श्योर जो भी, भी मटेरियल यूज़ करते हैं जो भी ड्राइंग्स के जो अप्रूवल होते हैं एज पर अप्रूव्ड बाय सोसाइटी मेंबर वही हम लोग मटेरियल साइट पे यूज़ करते हैं वी मेक श्योर दैट तो ये है यूनिक कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनी जो हमारा ब्रांड है यूनिक ब्रांड बेसिकली मैं ओमान से हूँ मेरे फादर सेवेंटी नाइन में आए थे एंड करंटली ही स्टार्टेड द कंपनी इन नाइन्टी नाइन ट्वेंटी फाइव ईयर्स का एक्सपीरियंस है हमें एज अ डेवलपर हम लोगों ने थ्री हंड्रेड प्लस प्रोजेक्ट्स वहाँ पर एक्ज्यूव करके हैंड ओवर किया है वी हैव डन द बिगेस्ट मॉल डुलेवर्ड मॉल किया है हमने वहाँ पर और दैट इज मोर देन फिफ्टी फाइव मिलियन रियालोक ओमानी तो उतना बड़ा काम हमने एज अ जॉइंट फैमिली बिजनेस है गुजराती से हम लोग तो ये काम आप आप जानते हो गुजराती थोड़े धंधे वाले होते हैं। तो दैट इज़ वॉट वी आर मास्टर्स ओनली इन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हमारा फोकस ऑयल एंड गैस या ट्रांसपोर्ट या ऐसा कुछ में नहीं है सिर्फ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में ही है तो ये है बुलेवार्ड मॉल थोड़े फोटोग्राफ्स है प्रोजेक्ट्स तो वहाँ पे हाइट रिस्ट्रिक्शन होती है यू आर नॉट अलाउड टू गो मोर देन टेन फ्लोर दस फ्लोर के ऊपर आप नहीं जा सकते इसे सारे ग्राउंड बेस्ड भी हैं फोर हंड्रेड 400 फ्लैट्स जो फ्लैट्स हम लोगों ने एग्जीक्यूट किए हमारे कंपनी में थ्री थाउजेंड लेबर्स वी हैव अ कैम्प सेटअप तीन हजार लोग हमारे सारे इंडियन ही है वो वहाँ पे रहते हैं और हमारे लिए काम करते हैं क्या प्रॉब्लम्स है लीगल के इश्यूज एंड देन फाइनली हम लोग टेंडर में मेक श्योर sure करते हैं कि आपका रिक्वायरमेंट क्या है कितनी फीसबिलिटी एक्चुअली बैठती है आपकी प्लस लेआउट एंड काफ़ी लोकेशन रहेगा आपका एज अ सोसाइटी आप लोग ऑलवेज मांगोगे कि मुझे फ्रंट में रहना है राइट right? right? क्योंकि आपका बिल्डिंग है व्यू अच्छा चाहिए हमें पीछे नहीं रहना है तो जनरली जब एक डेवलपर आता है उसे पता होना चाहिए कि किसमें वो आ रहा है किसके लिए वो बिल्ड कर रहा है इफ वो पीछे है तो कितना वैल्यू में वो अपनी प्रॉपर्टी सेल कर सकता है तो एज अ पी एम सी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मेक श्योर की सोसाइटी का, का रिक्वायरमेंट फुलफिल हो और डेवलपर हो उनको पता हो कि सोसाइटी का एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या है और आगे जाकर सेवेंटी नाइन ए का जो प्रोसेस है डेवलपमेंट अग्रीमेंट का जो प्रोसेस है उसमें इश्यूज ना आए हम लोग एवरी सिक्स मंथ देखते हैं कि कितना सेल हुआ कितना फंडिंग आया डेवलपर के पास हमारी प्रोजेक्ट आगे जाकर रुकेगी नहीं रुकेगी तो रिस्क मैनेजमेंट जो रहता है हम लोग पहले से ही करते हैं एंड फाइनली प्रोजेक्ट क्लोजर सो वी आर विद यू फ्रॉम स्टार्ट टिल एंड चाबी देने का वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है टिल so, लास्ट हम लोग रहते हैं प्लस टू इयर्स मेंटेनेंस पीरियड जो उसके बाद में भी जो रहता है वो हम लोग जेन्य आप लोग के साथ रहते हैं कमिंग टू प्रोसेस आपका जो स्टेप बाय स्टेप इनिशियेटिंग रीडेवलपमेंटी बाई कमेटी मेंिक्वायरमेंट एटलीस्ट वन फिफ्थ ट्वेंटी में शुड रिक्वेस्ट टू मैनेजिंग कमेटी कि हमें रीडेवलपमेंट में जाना है आई बिलीव हंड्रेड मेंबर्स है आपके रह नाइन्टी मेंबर्स हैं सो अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी मेंबर्स आपका फर्स्ट एस जी एम अरेंज होता है उस उसमें आप नोटिस देते हो द कमेटी मस्ट गिव एटलीस्ट फोर्टीन डेज नोटिस फॉर ऑल मेंबर्स बिफोर द मीटिंग डिस्कशन पॉइंट टॉक अबाउट रीडेवलपमेंट प्रोसेस टॉक अबाउट अपॉइंटमेंट ऑफ पी एम सी एंड कलेक्ट रिटर्न कंसेंट फ्रॉम इंडिविजुअल मेंबर तो ये प्रोसेस आपको जेनरली फॉलो करनी है कमिटी मेंबर्स को फाइनली आएगा आपका कंडेक्ट सेकेंड एस जी एम उसका फॉरम इंश्योर एटलीस्ट टू थर्ड सिक्सटी परसेंट मेंबर्स आर प्रेजेंट इवन वीडियो कॉल एक्सेप्टेबल है फाइनल अप्रूवल गेट अप्रूवल फॉर रीडेवलपमेंट फ्रॉम एटलीस्ट फिफ्टी 51 परसेंट फिफ्टी वन कंसेंट इज मैंडेटरी उसके बिलो आप रीडेवलपमेंट में नहीं जा सकते एंड फाइनली इज अपॉइंटमेंट पी एम सी अपॉइंट एलिजिबल पी एम सी इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एट दी एंड यही है जो आपको गाइड करेंगे फाइनल हैंड ओवर पर तो एक भी अच्छा पी एम सी उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखो क्या क्या काम करते हैं Uh, कौन है उनके ऑर्गेनाइजेशन में वो देखो उनका एक्सपीरियंस क्या है और जेनुअनली बाद में आप फाइनलाइज करो पीएमसी को उसमें भी अभी बिल्डअप में क्या बोला आपने 50 50 परसेंट सिडको प्लस बिल्डर सोसाइटी ओनर्स हाँ बराबर है तो उसमें सिडको ज्यादा बेनिफिट ले रहे हैं बिल्डर अपना सोसाइटी ओनर कुछ नहीं रहा है नहीं सर सिडको को बेनिफिट मिल रहा है ज्यादा तो ओनर तो वही है ना सर प्रॉपर्टी किसकी है नहीं है सर आपकी प्रॉपर्टी सिडको की है सर क्या आपको एलिजिबिलिटी तो थर्टी फाइव परसेंट है नंबर वन राइट वो तो बेनिफिट तो मिल रहा ही है आपको तो वो बिल्डर से देखे सर वो बिल्डर से फिर डिस्कस करेंगे आई बिल्डर देगा जब एनओसी लेने जाएंगे सिडको से को तो स्टेट बोल देगा जो मैंने बनाया उस पर एलिजिबिलिटी है आपकी वन बी के आपने किया है या टू बी के भी किया है वो में अप्रूवल नहीं मिलेगा सिर्फ वन आर के का ही सिर्फ को अप्रूवल देगी 99 परसेंट सब वन बी के ही हो गया है तो वन बी के का हम लोग टू बी के करेंगे वो फिजिबिलिटी के हिसाब से हम लोग टू बी करेंगे और जो टू है वो टू को थ्री हाँ सर हाँ सर मल में आप गए तो कितना ज़्यादा मिल सकता है सर टेन परसेंट एक्स्ट्रा तो फोर्टी फाइव परसेंट मिलेगा थर्टी फाइव परसेंट जो था प्लस टेन मतलब फोर्टी फाइव परसेंट टेन परसेंट बढ़ेगा हाँ टेन परसेंट बढ़ेगा सेवेंटीन पे नहीं थ्री हंड्रेड स्क्वाज मिनिमम उसके ऊपर आप पकड़ो उसके ऊपर तो बिल्डर बिल्डर टेन भी पकड़ा प्लस टेन परसेंट तो ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा हुआ आपका क्या रिक्वायरमेंट है वो मुझे बताइए फिर मेरा काम है लड़ने का जिनका वन, मेरा, आ, वन के मिलना चाहिए और के जो वन, वन को थ्रीएच के को, वन बी एच के, के, के ने टू ने एच के किया है तो वैसे तो मुझे तो वन बी वाले जो है सेकेंड फ्लोर उन्होंने टू बी एच के किया है ऑलरेडी थ्री बी एच के हुआ है सेकेंड फ्लोर वालों ने देखिए पीएमसी का जॉब क्या है PMC का जॉब नहीं है आपको एरिया देना नंबर वन मैं एरिया नहीं दूंगा आपको एरिया डेवलपर से लेना है मेरा काम है आप, आपके साथ रहकर वो एरिया लेना उनसे जेन्यनली लेना जो आपका जो रिक्वायरमेंट रहेगा मैं फुलफिल करने के लिए हूँ आपके लिए <laughs> तो आप 400 जो बोल रहे हो <laughs> जो 400 आप बोल रहे हो मैं बोल दूंगा हाँ नो प्रॉब्लम मैं दूंगा आपको नो बट ऐसा नहीं रहता है जो क्योंकि मैं कमिट करूंगा आपको हाँ सर ने जो ना हाँ सर हंड्रेड नाइन्टी टू हंड्रेड क्या है जेनुअन ही जेनवन सर ओमान में तो उतना ही तो बनाते हम लोग क्योंकि वो कंस्ट्रक्शन मेथड ऐसा है तो उसका तो टेंशन नहीं आपको है आपको चांगले एक्सप्लेन केलं आणि सर्व लोकांना समजलं व्यवस्थित तर ते आम्ही रिकमेंड करू शकतो लोकांना दुसऱ्या लोकांना कारण आम्हाला त्यांनी जे एक्सप्लेन केलं त्यांनी जे गॅरंटी दिली आहे ती आम्हाला म्हणजे पटते म्हणून आम्ही हो म्हटलं अच्छा हे प्रेझेंटेशन किया कितना सारा डाऊट था लोगों का सब डाउट क्लेरिफाई किया है, है? प्रेजेंट जो दो हे कर रहे हिसाब से अच्छा चल रहा है जो वाशीवाला जो प्रोजेक्ट आहे उसके से अच्छा रहा है इट इज ओके नाही अभी प्रेजेंटेशन इज गुड दॅट इज ऑल इंक्लूडिंग नाही आम्हाला समाधान वाटलं त्याच्याविषयी आणि हे प्रोजेक्ट आता आम्ही आमची तर आता जवळजवळ तयारी झालेली आहे बहुतेक लोकांची कारण प्रत्येकाने हात वर केले त्या हिशोबाने आम्ही सगळे तयार आहोत तसे पण आता परत ना आमची एक कमिटी थोडंसं हे करून आम्ही पुन्हा डिसिजन घेऊन मग त्यांना ते हँडओवर करू शकतो आम्हाला काय जास्ती आता जे काय ते सांगितलं आहे ना त्याच्यापेक्षा थोडासा एरिया वाढून मिळाला सगळ्यांनाच तर ते योग्य वाटेल नाही ना हिमेश सरांचा आभार तर माणूस मानतोच आहे ते आता एवढं त्यांनी एवढं चांगलं समजावून सांगितलं त्याबद्दल त्यांचे खूप खूप आभारी आहेत प्रथमतः मी हिमेश सरांचं धन्यवाद मानतो की त्यांनी त्रिमूर्ती कोऑपरेटिव्ह हाऊसिंग सोसायटी नेरूळ सेक्टर आठ येथील र रहिवाशी आम्ही सभासद या ठिकाणी सेमिनारसाठी आलो आहोत सरांनी अत्यंत चांगल्या प्रकारे या ठिकाणी काही गायडन्स केलेलं आहे रिडेव्हलपमेंटबद्दल किंवा कशाप्रकारे आपल्याला बेनिफिट्स मिळतील भविष्य काळामध्ये येणाऱ्या ज्या काही संभाव्य अडचणी आहेत त्याच्याबद्दलसुद्धा चांगल्या प्रकारे सरांनी आम्हाला मार्गदर्शन केलेलं आहे आणि सर्वानुमताने जवळजवळ पस्तीस सभासद या ठिकाणी आज या सेमिनार अटेंड केलेला आहे पस्तीस ते चाळीस लोकांनी माझ्या अर्थाने सर्व या ठिकाणी समाधानी आहेत सरांनी जे काही गायडन्स केलं त्यामुळे सरांचं मी सर्व सोसायटीच्या वतीनं या ठिकाणी मी मनपूर्वक त्या ठिकाणी मी आभार व्यक्त करतो आता ह्या प्रश्न सर्वांच्या मताने मॅडम होईल क्योंकि मी ॲज प्रेसिडेंट आहे तरी मी काही निर्णय घेऊ शकत नाही नाही सर्वांनी मग ते त्या ठिकाणी केलं पण अजून काही मेंबर्स आहेत ना तर आम्ही पस्तीस लोकं आहोत आणि अजूनही जवळजवळ आपल्या सिक्स्टी सेवन पर्सेंट पाहिजेत तर तेवढे तयार झाले तर माझे सगळ्यांनीच काय आम्ही तयार आहोत आम्ही त्या गोष्टीसाठी भविष्यकाळामध्ये ते प्रोजेक्ट सरांनी सांगितले श्रद्धा आणि आणि सेक्टर नऊ आणि दहा वाशी या ठिकाणी प्रोजेक्ट चालू आहेत चांगल्या प्रकारे प्रोजेक्ट चालवले आहेत आम्ही पण आमची कमिटी जाऊन आम्ही पाहू शकतो त्यांनी पाठीमागा पण आम्हाला बोलले आहेत पण तर भविष्यकाळामध्ये आम्ही पण आमचे प्रतिनिधी जाऊन तिथं व्हिजिट करू शकतो किंवा चांगला आम्हाला पण चांगला बिल्डर पाहिजे की जेणेकरून विदिन अ पिरियडमध्ये सेक्युलेटेड टाईममध्ये आम्हाला आमचे पजेशन मिळावं बाकी काही नाही सामान्य माणसाला एवढीच अशा असते